हजार हजार वर्ष धरी सुना प्रति सबुबले रही आसी मनुष्य जातिर आकर्षण। प्राचीन यूनानी एवं रोमान दस्तावेज सुना खनन रही आलोचना। 19 शताब्दी में आधुनिक दुनिया को आकार देवारे सुनार गुरुत्वपूर्ण भूमिका थिला। यह केवल आभूषणर अंश रूपे परिचित नुहे, आधुनिक टेक्नोलोजीर रासायनिक प्रतिक्रिया एवं वैद्युतिक परिचालक उत्प्रेरक भाव काम करे। क्वार्ट्ज भेन्स स्फटिकीकृत सिलिकॉन डाइऑक्साइड रे साधारणतः सुना मुंडा बा नगेट रूपे मिले। सुनार गठन प्रक्रिया वैज्ञानिक महल रे सर्वदा वितर्कर विषय हो रही। सद्यतम रिसर्च सुनार उत्पत्ति विषय में गुरुत्वपूर्ण तथ्य प्रदान करिছে। भूकंप मूल्यवान सुना नगेट उत्पत्ति में गुरुत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह करिपारे बोली यह दर्शाइछि। गोल्ड नगेट फॉर्मेशन फ्रॉम अर्थक्वेक इंस्यूड फिजु इलेक्ट्रिसिटी इन क्वार्ट्ज शीर्षक यह रिसर्च नेचर जियोसाइंस पत्रिका प्रकाश पाई। अध्ययन मुख्य वैज्ञानिक क्रिस भयसी कहते पृथ्वीर क्रस्ट रे फाट जरिया प्रवाहित उत्तप्त तरल पदार्थ सुना निर्गत हुए। यही तरल ठंडा हेले किंबा रासायनिक परिवर्तन दे गति कले सुना अलगा हुए और क्वार्ट्ज भेन रे फसी जाए। यही तथ्य को व्यापक भाव में ग्रहण करते विशाल सुना मुंडा प्रस्तुति किभली हुए ता स्पष्ट होनी। अध्ययनर अन्यतम वैज्ञानिक प्रोफेसर आंडी टमकिन्स कहते यही चापयुक्त क्वार्ट्ज केवल वैद्युतिक रासायनिक भाव निज पृष्ठ में सुना गच्छित करे नहीं, सुनार सूक्ष्म कणिका सृष्टि और संग्रह करे। नुआ कणिकार उत्पत्ति अपेक्षा उपस्थित कणिकार जमा हेबा सुनार प्रवृत्ति थिला। यार कारण क्वार्ट्ज एक वैद्युतिक इन्सुलेटर और सोना एक सुचालक बोली से कहते। थरे किछि सुना गच्छित हेले अधिक सुना कणिका जमा हेबार केन्द्रबिंदु पालटे। क्वार्ट्ज भेन रे विशाल सुना मुंडार उत्पत्ति निमंते यह अनुसंधान गुरुत्वपूर्ण तथ्य प्रदान करिछि बोली भयसी कहते। सुना मुंडा गुड़िकर उत्पत्ति विषय में बुझिबार संभावना को यह नुआ दिग प्रदान करिछि। क्वार्ट्ज भेन भितर भूकंप कार्यकलाप एवं यह मूल्यवान धातु मध्य थिबा संपर्कर संभावना को यह दर्शाइछि। ब्यूरो रिपोर्ट प्रमेय न्यूज 7 डिजिटल।